मैं डॉक्टर बिलाल। मैं आज बात करने वाला हूँ अस्ताकाइन सिरप की। ये सिरप कफ खांसी हो या फिर सीने में जलन हो या आपको बहुत ज़्यादा दिनों से परेशान है तो अस्ताकाइन सिरप एक ऐसी सिरप है जिसको पीने से बेहतरीन रिलैक्स महसूस होता है। और ये बहुत बेहतरीन कंपनी है। इसको बनाने वाली कंपनी मेनकाइंड कंपनी है। इसको पीने से बहुत अच्छा रिलीफ महसूस होता है।